नमस्कार। स्वदेशी उपचार में पुनः आपका स्वागत करता हूं। मित्रों, ठंडी का समय है। ऐसे समय में सर्दी जुकाम खांसी हो ही जाती है। यदि सर्दी जुकाम हो गया है तो इससे छुटकारा कैसे पाया जाए घरेलू प्राकृतिक तरीके से, आइए कुछ उपाय हैं उसे जान लेते हैं। पहला जो प्रयोग है, इसमें गर्म दूध में 1 से 2 ग्राम पीसी सौंठ मिलाकर अथवा तुलसी के पत्ते का 2 से 10 मिलीलीटर रस एवं अदरक के 2 से 20 मिलीलीटर रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लेने से सर्दी में काफी लाभ होता है। दूसरा प्रयोग है 5 से 10 ग्राम पुराना गुड़ एवं 2 से 10 ग्राम अदरक मिलाकर खाने से अथवा आधी कटोरी दूध में 2 से 10 ग्राम काली मिर्च और 1 से 5 ग्राम हल्दी उबालकर देने से सर्दी में लाभ होता है। तीसरा प्रयोग है शरीर ठंडा होने पर बिना छिलके के भुने चने का पाउडर एवं सौंठ का पाउडर सूखा सूखा घिसने पर शरीर में गर्मी आती है। चौथा प्रयोग है नींबू का रस गर्म पानी में मिलाकर रात को सोते समय पीने से सर्दी मिटती है। पांचवा प्रयोग है रात के समय नित्य सरसों का तेल या गाय के घी को गुनगुना गर्म करके नाक द्वारा 1-2 बूंद लेने से नजला जुकाम नहीं होता व मस्तिष्क स्वस्थ रहता है। छठा प्रयोग है सर्दी के कारण होता सिर दर्द, छाती का दर्द, बेचैनी में सौंठ का पाउडर पानी में डालकर गर्म करके पीड़ा वाले स्थान पर थोड़ा लेप करें। सौंठ की डली डालकर उबाला गया पानी पिएं। सौंठ का चूर्ण शहद में मिलाकर थोड़ा थोड़ा रोज चाटें। भोजन में मूंग, बाजरी, मेथी एवं लहसुन का प्रयोग करें। इससे भी सर्दी खत्म होती है। 7वां प्रयोग है पुदीने का ताजा रस कफ सर्दी में काफी लाभप्रद होता है। मित्रों, यह पूर्ण रूप से सभी घरेलू नुस्खे हैं। इसे आप आजमाइए, सर्दी जुकाम को दूर भगाइए, स्वस्थ रहिए और ऐसे ही स्वास्थ्यप्रद जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।